इस बंदे ने कैसे दुनिया को हिला डाला। दरअसल दोस्तों ये बंदा 5 स्टार कंपनी में खाना बनाने का काम करता था, लेकिन इस बंदे की एक गलती की वजह से 5 स्टार कंपनी से निकाल दिया जाता है। तभी इसके पास एक दुबई का बंदा आता है और वह इस बंदे से बोलता है कि मेरा एक बहुत बड़ा रेस्टोरेंट है, लेकिन उसमें कोई भी अच्छा खाना बनाने वाला नौकर नहीं, इसलिए मैं दुबई से तुम्हारे गाँव में इसी बंदे को ढूंढ रहा। इसलिए जब मुझे तेरे बारे में पता चला तो मैं हैरान हो गया। जिसके बाद ये बंदा कुछ अद्भुत बनाने में लग जाता है, लेकिन आगे जो हुआ उसे बेचने से पहले जो भी भक्त महादेव को दिल से मानते हैं वे वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। बंदे ने अंडे का भजिया बना दिया। इसे देख दुबई का बंदा हैरान